मेरा नाम है खुद का मारी डाउनलोड करने की कोशिश की, डाउनलोड नहीं मारी। डाउनलोड करने से ना बच्चा मतलब कि डाउनलोड स्टोरी हाई है तेरा की मैंने डाउनलोड हो नहीं रहा ये। हां ये रावण कर लो पापा स्पीड तेज इसका कर स्पीकर नहीं चल रहा, सिंगल स्पीकर नहीं चल रहा। और बस स्पीड तेज कर लेंगे ना तो आराम ना कर लो। वो आईसी 200 आईसी यानी क्या मैं पॉइंट मीटर ले मीटर भी लेंगे चेक कर। मर मीटर नाल मीटर भी ले आना। रिलैक्स हो थोड़ा सा फ्रेश है नहीं आ रहा है टेंशन नहीं सोचा ना रिलैक्स हो थोड़ा सा हैं ओके है ना वो काम हो एक आया वाला पॉइंट ये गाड़ी तो आपने घुमा लिया बैक साइड पे आपको संग वापस आइए वो वाला हाँ मैं 32 वाला हाँ पैसे का बताओ ना फिर देखते हैं। 20 मिनट नहीं अगर ऐसा मैं साथ कटवाना 12,000 का क्या हो गया 19 का दिन मुझे काटा था वो ठीक है और आपने 19 का काटा था मुझे शायद। यार मुझे कोई तो किसी साइड से बेनिफिट में आने दो ना, किसी साइड से दोनों साइड से नहीं आने दे रहे यार। ऐसी बातें मुझे पहले बताते कि भैया ये सील करना है, रखना नहीं है। वो मेरा था नहीं ना, वो मैं सोच रहा था कि 7 लूँ या ना, अभी भी मेरा कच्चा पक गया। मैंने कहा कि कोई बीच में बात कुछ बनी तो देखते हैं। तो बना देंगे, टेंशन नहीं है, हम माइंड बनाओ वो कर लेंगे। फिर देखते हैं 2 दिन का काम है, खाली की कब गए बस। ऐसे अच्छा 2000 आ गए 128 उसमें डेड होने के चांसेस होते हैं। चेक किया मैंने वो 7 आपका डिस्प्ले नहीं मारेगा और कोड काफ़ी काम करेंगे लेकिन आपको तंग करेगा तो ना छोड़ो ये दूसरा देखिए। हाँ बोर्ड आपको तंग करेगा। दूसरा 7 आपको मिल जाएगा तकरीबन 22-23 हज़ार मिल जाएगा अच्छे साफ पीस। मैं देखा अभी चेक किया ना मैंने स्प्लाइट वगैरह भी ये चलने वाला है या नहीं है, लेकिन वो नहीं चलने वाला। बोर्ड यार बोर्ड इसके पास बोर्ड, इसका बोर्ड मिलता ही नहीं है ठीक है। मेरे पास भी बोर्ड नहीं पड़ा हुआ, मैंने भी कितने बिल लगा के देखा ठीक है। तो उसका 25,000 पड़ेगा वैसे नहीं। बैठ के ना ओके ओके